वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। आज हम बात करेंगे सिरप कफ शो की। इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं, क्या सांस वाले पेशेंट हैं जिनको सांस का मसला रहता है या अस्थमा के जो पेशेंट हैं वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं, क्या बच्चों में भी इसका इस्तेमाल करवाया जाता है कि नहीं, क्या शुगर वाले जो पेशेंट हैं, डायबिटिक पेशेंट हैं, क्या वो भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं, क्या जिनको दमा की एलर्जी रहती है, फेफड़ों की एलर्जी रहती है, वो इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। तो आज की इस वीडियो में हम मुकम्मल डिटेल के साथ बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी वीडियो बर वक्त मिलती रहे। तो नाजरीन, चलते हैं अब हम अपने टॉपिक की तरफ। सिरप कफ शो या आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट है जो कि हर्बाइटिक है, हर्बल चीज़ों से मिलकर बना है। इसके अंदर आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट है और उसके अलावा अमोनियम क्लोराइड है और मेंथोल है और लिकोराइस है। तो ये इसके अंदर इंग्रेडिएंट हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है। जिनको खुश्क खांसी रहती है या बलगम वाली है या छाती के अंदर जकड़न हो गई है, काफ़ी ज़्यादा चेस्ट इन्फेक्शन है या फेफड़ों की एलर्जी है, तो उस सूरत में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, अल्कोहल फ्री है और इसके अंदर जो है ना शुगर फ्री भी है। और उसके अलावा नाजरीन, बच्चों और बड़ों दोनों में ही इसको इस्तेमाल करवाया जाता है। जिनको सांस की प्रॉब्लम रहती है वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत से ऐसे मरीज़ हैं, जैसा कि आजकल का ये मौसम है, तो काफ़ी इस मौसम में चेस्ट इन्फेक्शन फैल रहे हैं, बच्चों में भी बड़ों में भी, जैसा कि डस्ट एलर्जी का ये सीज़न चल रहा है। तो इस सूरत में काफ़ी ज़्यादा बाहर की डस्ट की वजह से गले के अंदर ख़राश रहती है या इन्फेक्शन रहता है गले के अंदर। ये खांसी बहुत ज़्यादा बार बार आ रही है। काफ़ी सिरप इस्तेमाल कर लिए हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो नाज़रीन, आप इसका इस्तेमाल करें तो बहुत ज़बरदस्त है। अगर हम बच्चों में बात करें तो बच्चों में इसको एक एक चम्मच सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके अलावा अगर हम इसमें बड़ों की बात करें तो बड़ों में इसकी डोजेज आप दे सकते हैं, यानी 2-2 चम्मच 3 मरतबा दे सकते हैं। या 5 ml प्लस 3 टाइम आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही ये एक ज़बरदस्त सिरप है जिनको चेस्ट इन्फेक्शन की काफ़ी प्रॉब्लम रहती हैं। तो पाकिस्तान में आपको हर फार्मेसी से इजीली अवेलेबल है, मिल सकते हैं। अगर हम आउट ऑफ कंट्री की बात करें तो इसके जो साल्ट नेम मैंने बताए हैं आप वो इस्तेमाल करें। इस साल्ट नेम से आप ले सकते हैं, या फिर आउट ऑफ कंट्री में आपको आईवी लीफ में जो भी सिरप मिले वो आप ले सकते हैं। ये नॉन स्टीरॉयडल होते हैं, स्टीरॉयड नहीं होते, हर्बाइटिक होते हैं। हर्बल चीज़ों से ही इसको, हर्बल प्रोडक्ट से इनको तैयार किया जाता है। उम्मीद है कि नाज़रीन आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपना ख्याल कीजिएगा, दोस्तों का ख्याल कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह नेगहबान।